एक दूध वाला सुबह सुबह साइकिल पर दूध लेकर जा रहा था। उसकी टोकरी में दूध के कई बर्तन रखे थे। रास्ते में एक भूखा कुत्ता बैठा था। कुत्ते ने सोचा, अगर थोड़ा दूध मिल जाए तो पेट भर जाएगा। जैसे ही दूध वाला थोड़ा आगे बढ़ा, कुत्ता पीछे पीछे दौड़ने लगा। दूध वाले ने गुस्से में कहा, भाग जा वरना डंडा पड़ेगा। लेकिन कुत्ता हार नहीं माना। थोड़ी देर बाद रास्ते में गड्ढा आया, साइकिल हिल गई और थोड़ा दूध गिर गया। कुत्ते ने झट से वहीं जाकर दूध चाटना शुरू कर दिया। दूध वाला मुस्कुराया और बोला, तू भी मेहनती है, तेरी भी किस्मत खुल गई। सीख है कि मेहनत करने वालों को हमेशा कुछ न कुछ मिल ही जाता है।